बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू मेडिकल वर्ल्ड बाय ए। आज का हमारा टॉपिक है हार्ट साउंड्स एंड मर्मर्स। हार्ट साउंड क्या होता है, ये किस तरह सुनाई देता है, ये हम डिटेल से पढ़ेंगे। हार्ट साउंड जो है एक नॉइस जनरेट होती है, एक नॉइस बनती है जब बीट हार्ट जो है वो बीट करता है। और ये किस वजह से होती है, जब ब्लड का फ्लो होता है गुजरता है, तो उसकी वजह से जो है ये नॉइस जो है हमें सुनाई देती है अल्ट्रासाउंड पे या एकोकार्डियोग्राफी पे। तो इसमें जो है साउंड जो है वो प्रोड्यूस किस वजह से होता है, इसके क्या रीज़न है। जब वेल्व्स जो है वो क्लोज होते हैं तो उसकी वजह से जो है साउंड प्रोड्यूस होता है। अब हम देखते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड किस तरह का होता है और किस वजह से वो हमें सुनाई देता है। जो फर्स्ट हार्ट साउंड है जो है वो प्रोड्यूस होता है जब वेंट्रिकल्स की फिलिंग हो रही होती है और वो फिल हो जाते हैं। तब जब माइट्रल या ट्राइकस्पिड वेल्व जो है वो बंद होते हैं, उनके बंद होने पे जो है हमें साउंड सुनाई देता है, जिसे हम रिप्रेजेंट करते हैं S1 साउंड। अब हम देखते हैं कि एरिया ऑफ ऑस्किलेशन में हम मतलब कि हमें कहाँ कहाँ जो है हम ये एकोकार्डियोग्राफी में रखते हैं प्रोब को, तो हमें जो है ये सुनाई देते हैं। माइट्रल वेल्व जो है वो कहाँ होता है, वो एपेक्स ऑफ द हार्ट है। तो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे हम प्रोब को रखते हैं। और ट्राइकस्पिड वेल्व जो है वो लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे होता है, उसे हम फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे जब हम प्रोब रखते हैं तो हमें सुनाई देता है। उसके बाद हम देखते हैं सेकंड हार्ट साउंड। सेकंड हार्ट साउंड जो है वो अयोर्टिक और पल्मोनरी वेल्व जब क्लोज होते हैं तो सेकंड हार्ट साउंड जो है वो प्रोड्यूस होता है, जिसे हम S2 से रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें हम एरिया ऑफ ऑस्किलेशन देखते हैं कि हमें कहाँ कहाँ इसके लिए डायग्नोस करना पड़ता है। पल्मोनरी वेल्व जो है वो पेरास्टर्नल लाइन सेकंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस पे जो है हम प्रोब को रखते हैं इसको डायग्नोस करने के लिए। और अयोटिक वेल्व जो है वो पेरास्टर्नल लाइन सेकंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस पे हम डायग्नोस करते हैं। और थर्ड हार्ट साउंड हम देखें तो ये लास्ट फेज है रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग की, कि जब वेंट्रिकल्स में ब्लड जो है वो तेजी से फिल हो रहा होता है तब ये थर्ड हार्ट साउंड जो है वो प्रोड्यूस होता है। ये मोस्टली जो है S1 और S2 जो है हमें साउंड सुनाई देता है। S3 और S4 हमें सुनाई नहीं देते, लेकिन जो है काफ़ी बार हेल्दी पीपल या यंग पीपल्स में, जवानों में जो है या आफ्टर एक्सरसाइज हमें ये साउंड सुनाई देता है। इसे हम रिप्रेजेंट करते हैं S3 से। उसके बाद हम देखते हैं कि फोर्थ हार्ट साउंड। फोर्थ हार्ट साउंड क्या है, जब आर्टेरिया कॉन्ट्रैक्ट करती है और वेंट्रिकल्स में प्रेशर एक्स्ट्रा हो जाता है, तब ये प्रोड्यूस करता है कि हार्ट साउंड, और ये पैथोलॉजिकल होता है, ये डिजीज होती है। इसे हम रिप्रेजेंट करते हैं S4 से, और ये नॉर्मल हमें नहीं सुनाई देता। उसके बाद हम देखते हैं हार्ट मर्मर। हार्ट मर्मर क्या होता है, एबनॉर्मल या एक्टोपिक हार्ट साउंड हमें जब उसको हम कहते हैं मर्मर। जब हमें एबनॉर्मल साउंड सुनाई दे तो उसे हम मर्मर्स कहते हैं। ये कैसे मतलब अकर करते हैं, जब वेल्वर या कोई दूसरी एबनॉर्मलिटी ब्लड फ्लो की होती है, ग्रेट वेलोसिटी या इजेक्शन की वजह से, या रिगर्गिटेशन या बैकवर्ड फ्लो की वजह से ब्लड फ्लो का जो है वो साउंड प्रोड्यूस होता है, जिसे हम कहते हैं हार्ट मर्मर, जो कि एबनॉर्मलिटी ऑफ हार्ट साउंड होती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।